सावधान, यहाँ के तीजा बच्चे यहाँ पीछे आ जाओ, यहाँ पर गर्ल्स बॉयस दो लोग यहाँ पर आ जाओ। That girls, one or two girls can come here. अभी अभी आने दो, जो अभी आ रहे हैं, एक बार स्टार्ट होने के बाद लेट कम तो वहीं खड़ा करवाना है। बच्चों जल्दी करो प्लीज, आपका लाइन अगर बहुत लंबा है तो दूसरे लाइन में ज्वाइन कर सकते हैं। आप यहाँ डिस्टेंस तो दूर दूर हो, यहाँ पर वन आर डिस्टेंस ले सकते हो, आराम से वन आर डिस्टेंस ले सकते हो। इस लाइन में आ जाओ, जिन्हें अपने देश, अपने शहीदों, अपने गणतंत्र और अपने संविधान पर नाज है, बधाई के हकदार हैं। तो आप सबको, बल्कि या ऐसा कहूं कि हम सभी को गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत बधाई। एक दीप जलाकर श्रद्धा का, भीगी भीगी सी आंखें, कुछ विनत भाव, कुछ हृदय चाव, आजाद पार्क कुछ जलिया कुछ, बिस्मिल का दिल मन भगत से, रग रग में राजगुरु हो कुछ, आओ कर ले उस जज्बे को अर्पित फूलों की कलियां कुछ। ऑन द ओकेजन ऑफ ग्रेट प्राइड एंड ऑनर, आई ऑन द बिहाफ ऑफ एवरीवन टेक इमेंस प्लेजर टू विश यू ऑल अ वेरी हैप्पी रिपब्लिक डे। To begin the function, I would request our Honorable Principal Shri B. Venkanna to kindly unfurl the national flag to mark the occasion and then followed by national anthem. School! Sarthan! Begin the national anthem! Janagana Mana Adhinayaka Jayare Bharata Bhagya Vidhata नमस्कार, अ वेरी हैप्पी रिपब्लिक डे टू ऑल ऑफ यू फर्स्ट ऑफ ऑल। एंड बिफोर आई से समथिंग अबाउट द रिपब्लिक डे, आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू दोज आर प्रेजेंट हियर, चिल्ड्रन, एल्डर्स, पेरेंट्स, वेल विशर्स, स्टाफ, टू गिव अ वेरी गुड अप्लॉज टू दीज अचीवर्स। ऑल मेरिट होल्डर्स आर हियर, साउंड शुड बी लिटिल बेटर। Yes, that is the way you have to show when you are applauding somebody. So I congratulate all the parents of these children who received the merit certificates, the children, and of course their teacher mentors. Before India got the independence, before the Constitution of India was made, there were several other countries where the Constitution was there. So the Indian leaders were so great. The Indian leaders had so much of imagination, so much of the power to foresee for nearly 100 years forward. It's not 1 year or 2 years, nearly 100 years ahead they could foresee the thing, and they studied the constitution of so many countries. After studying the constitution of so many countries, then they started filtering. Okay, this country's constitution has got 10 benefits. Other countries has got 5 benefits to India. Like that they started collecting all the things. Once again, so many times they had the meetings, discussions, debate,
देन फाइनली हाँ इसमें से ये और भी अच्छा सूटेबल होगा अपने लिए. दिस ऑल्सो विल बी वेरी मच सूटेबल टू आवर कंट्री. इन दैट वे दैट मच एफर्ट्स दे हैव टेकन फॉर सो मेनी मंथ्स एंड ईयर्स दे हैड डिस्कशन एंड डिबेट देन फाइनली दे कुड अराइव द कंक्लूजन नाउ वाट वी आर सीइंग द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया. एंड आफ्टर दैट देर वॉज ऑल्सो प्रोविजन इफ एट ऑल something is not suitable then we could have some alteration. So that provision also made amendment. It is called amendment in the constitution. So with that much efforts why they made, yes, India is a very large country with large population and it will be increasing. The population will be increasing so many folds, so many times. Then they wanted to keep all these things in the mind. And then so many rules and regulations. If rules and regulations are there, definitely so many things can be better. Otherwise, simply we'll be fighting each other. Just what is happening now, that will be a worse situation. So that's it. The constitution saved our country from all kinds of irregularities. So majority, when they are following the rules and regulations, then everything development is possible. Prabhat. आदरणीय प्रधानाचार्य जी, उप प्रधानाचार्य जी, मुख्य अध्यापिका जी, समस्त शिक्षकगण और मेरे प्रिय सहपाठियों, भारत के 71वें गणतंत्र दिवस पर आप सबका हार्दिक अभिनंदन. किस्मत वाले हैं वो जिनके हिस्से में ये मुकाम आता है. खुश नसीब होता है वो खून जो देश के काम आता है. आज़ादी तो हमें मिली थी सन 1947 में, लेकिन इस आज़ादी ने अपना सुनहरा ताज पहना 26 जनवरी 1950 में, जब भारत का अपना संविधान लागू हुआ. कोई तो वजह रही होगी कि 26 जनवरी का ही दिन घोषित हुआ हमारे गणतंत्र दिवस के रूप में. साथियों, यह बात है 26 जनवरी 1930 की, जब भारत ने पूर्ण स्वराज की प्रतिज्ञा ली थी. पर यह संविधान है क्या? क्यों इतना महत्वपूर्ण है? क्या इसके बिना हम अपनी आज़ादी कायम रख सकते हैं? सोचिए कि इतने बड़े देश में नियम ना हो जो हम सब पर लागू होते हो, तो कितना मुश्किल है देश को चलाना, उसकी स्वतंत्रता की रक्षा करना. जब हमारा संविधान रचा गया था तब देश के बहुत बुरे हालात थे. लगभग 3 वर्षों में ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष डॉक्टर अंबेडकर और 300 अन्य सदस्यों ने मिलकर संविधान की रचना की. यही नहीं, बदलती परिस्थितियों के साथ संविधान में बदलाव का भी प्रावधान है. अभी हाल ही में अनुच्छेद 370 और 35 ए के वापस लिए जाने के साथ ही 70 साल से चला आ रहा कश्मीर का विवाद अब पूरी तरीके से समाप्त हो गया है और भारत ने मजबूती की ओर कदम बढ़ा लिए हैं. भी अस्ति जिते न्याय सर्व बंधनान चा पली करे वो मुक्त अस्ति. गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोरांनी वर्णन केलेल्या या कवितेच्या ओळी लागू होतील. अशा आपल्या देशाचा प्रजासत्ताक दिन साजरा करण्यासाठी आपण सर्व इथे जमलो आहोत. आदरणीय प्राचार्य, शिक्षक व विद्यार्थी मित्रांनो, सर्वात मोठी लोकशाही असं अभिमानाने मिरवणाऱ्या या देशाच्या गणतंत्र दिनानिमित्त साजरा करणाऱ्या या कार्यक्रमात मी दिव्यांगळे आपल्या सर्वांचे अभिनंदन करते. आज आपल्या देशाचा 70वा प्रजासत्ताक दिन आहे. या दिवशी आपण तमाम भारतीयांना संविधानाच्या माध्यमातून स्वातंत्र्य मिळाले. पण तुम्ही म्हणाल स्वातंत्र्य तर आपल्याला 15 ऑगस्ट 1947 रोजी मिळाले, मग 26 जानेवारीला कसले स्वातंत्र्य? ते असे की या दिवशी आपण संविधानाचा स्वीकार केला व तमाम भारतीयांना स्वातंत्र्य, समता, बंधुता व धर्मनिरपेक्षता या मूल्याच्या माध्यमातून आर्थिक व सामाजिक स्वातंत्र्य दिले. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांनी तयार केलेल्या घटनेची अंमलबजावणी 26 जानेवारी 1950 सुरू झाली. उप प्रधानाचार्य महोदय, मुख्य अध्यापिका महोदया, सभी शिक्षकगण एवं पाठशाला प्रांगण की शोभा बढ़ा रहे मेरे सभी सहपाठियों, मैं शिविका कक्षा 6वीं वाई की छात्रा आज आपके समक्ष गणतंत्र दिवस पर संस्कृत भाषा में कुछ शब्द प्रस्तुत करने जा रही हूँ.
हार्दिक शुभकामना। उपस्थित जना अयम ही दिवसो भारत से इतिहास अति महत्वपूर्ण अस्ति। पंचाशत अधिक एकोनविशति सत्तमे ख्रीष्टाब्दे वर्षे तस्मिन् देशे अनेक शताब्दी परतंत्र अनंतर स्वतंत्र भारत राष्ट्र स्वकीय संविधान स्वकीय शासन प्रणाली तद्दिनांक प्रवृत्ते। ख्रीष्टीय वर्षानुसारं जनवरी मासस्य षड्विंशे दिवसे अस्माकं देशे गणतंत्र दिवसः स समारोह संभाव्यते। एतदनन्तरम् एव भारतेन पूर्ण स्वतंत्रतां लब्धमिति कथयितुं शक्यते। तस्यैव महत्वपूर्ण दिवसस्य स्मृतौ प्रतिवर्षम् एतत् दिनं राष्ट्रियपर्वरूपेण सम्मान्यते। अस्मिन् दिवसे विशिष्ट समारोह राजधान्यां दिल्लीयां समायोज्यते। अस्मिन् दिने देशस्य प्रमुखेषु नगरेषु राष्ट्रध्वजारोहणं भवति। राजकीय भवनान् च दीपमालाभिः दीप्यन्ति। मेलकानि आयोज्यन्ते। प्रातः एव राष्ट्रपति भवन समीपे विजय चतुष्पथे विशिष्टे मंचे राष्ट्रपति भारतीय सेनाया अभिवादनं स्वीकरोति। This nation has 2 million gods and it worships them all. In terms of religion, all other countries are paupers, while India is the only many. A very warm morning to all of you. I am Aishwarya from class 10Z and today I am going to talk about our great nation. Today, as we all know, 26th January is celebrated as the Republic Day of India. And mind you, this day has a long history behind it. Though India was declared a free nation on 15th August 1947, it enjoyed the true spirit of independence on 26th January 1950, when the Constitution of India finally came into force. This constitution gave the citizens of India the power to govern themselves by choosing their own government. Dr. Rajendra Prasad took oath as the first president of India in the Darbar Hall of the Government House. And ever since that historic day, 26th January is celebrated as the Republic Day of India with great festivities and patriotism all over the country. The great scientist Albert Einstein once said, "We owe a lot to the Indians, who taught us how to count, without which no worthwhile scientific discovery would have been made." Yes, he was absolutely right. India has contributed a lot to the world and to its citizens in a lot of fields. Back then, ancient India was the home to two of the world's first cities, Harappa and Mohenjo-daro. These cities had stone buildings and well-planned drainage systems. India was also among the first civilizations to use algebra and calculus. And how can we forget the fact that the number zero was invented in India by the great mathematician Aryabhatta. Eating.
Thank you.